कुछ ऐसी आवाजें जिनसे आज भी साइंटिस्ट डरते हैं। नंबर 1, 1970 में सोवियत यूनियन के साइंटिस्ट धरती में सबसे गहरा गड्ढा खोदना चाहते थे ताकि वो पृथ्वी के बारे में और अधिक जान पाए। इसीलिए उन्होंने 20 सालों तक खुदाई जारी रखी और आखिर में 12 किलोमीटर गहरा गड्ढा खोदने में सफल हुए। इसके बाद 2000 डिग्री के तापमान पर ड्रिल मशीन पिघलकर बंद हो गई। लेकिन जब साइंटिस्टों ने इस गड्ढे की आवाज रिकॉर्ड की तो उन सभी के होश उड़ गए। नंबर 2, 2003 में चाइनीज एस्ट्रोनॉट यांग ली अंतरिक्ष में भेजे गए चाइना के सबसे पहले अंतरिक्ष यात्री बने। लेकिन अंतरिक्ष में पहुंचने के बाद उन्होंने बाहर से स्पेसशिप को खटखटाने की आवाज सुनी। ये आवाज ऐसी थी कि मानो कोई आयरन बकेट को हैमर से मार रहा हो। लेकिन उससे भी ज्यादा डरावनी बात ये थी कि अंतरिक्ष में तो कोई हवा है ही नहीं, तो ये आवाज उन्हें कैसे सुनाई दे रही थी। सब्सक्राइब कीजिए।